हेलो व्हाट्सअप गाइस, आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि टिकटॉक में जो माई साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, माई साउंड का ऑप्शन नहीं आ रहा है। माई साउंड अगर आपके टिकटॉक एप्लीकेशन में दिखा भी रहा है, लेकिन आप जिस गाने पे टिकटॉक वीडियो बनाना चाहते हैं वो नहीं आ रहा है, तो इसी वीडियो में आज उसका समाधान करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल में पहले वीडियो स्टार्ट करना है। जिस वीडियो पे भी आपको लिपसिंग करना है, मतलब टिकटॉक वीडियो बनाना है, वीडियो स्टार्ट करने के बाद आप उसे जस्ट गाने को मतलब कि प्ले कर दीजिए और उस पर टिकटॉक वीडियो बना लीजिए। बनाने के बाद करना क्या है कि आपको अपलोड नहीं करना है, आपको काइन मास्टर एप्लीकेशन में चले आना है। तो आप बोलेंगे कि काइन मास्टर एप्लीकेशन क्यों भाई, क्यों टिकटॉक की बात हो रही है, आपने काइन मास्टर बीच में लिया है। तो काइन मास्टर एक बहुत ही पॉपुलर एप्लीकेशन है जो कि काफ़ी ज़्यादा उसे प्रोफेशनल तरीके से वीडियो एडिट किया जाता है। तो मैंने इसे ट्राई किया टिकटॉक वीडियो के लिए, तो इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा परिणाम हमको मिला। तो मैं भी चाहा कि आप क्यों ना काइन मास्टर एप्लीकेशन का यूज़ करें। जो माई साउंड का ऑप्शन आ रहा था वो भी ख़त्म हो जाएगा। बहुत ऐसा होता है कि आपको किसी गाने पे वीडियो बनाना रहता है, लेकिन टिकटॉक पे आप खोज नहीं पाते हैं, टिकटॉक पे जल्दी मिलता नहीं है। तो आप उसे यूट्यूब के द्वारा डाउनलोड कर सकते हैं 30 सेकंड वाला, और उसे काइन मास्टर में जाके उसे मेक कर सकते हैं। तो सब कुछ इसी वीडियो में बताऊँगा कि आपको किस तरह से उसे मिलाना है, किस तरह से कट करना है, किस तरह से उसे एकदम परफेक्ट बैठा देना है। तो आशा करते हो वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है परवेज, आप देख रहे हैं ऑल टिप्स एंड ट्रिक्स। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपने काइन मास्टर एप्लीकेशन आपके मोबाइल में ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको बीच में एक आइकन दिख रहा होगा। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे दिख जाएगा। यहाँ पे आपको मीडिया दिखता होगा, यहाँ पे मीडिया पे क्लिक कीजिए और आपने जो वीडियो को रिकॉर्ड किया अपने मोबाइल से टिकटॉक वीडियो के लिए, उसे आपको स्क्रीन पर ले आना है। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने तो यहाँ पे मैंने ये गलती ले लिया, यहाँ पे मैं कोई और वीडियो था। तो यहाँ पे आपको मैंने यहाँ पे ये रिकॉर्ड किया था। तो आपको करना क्या है कि इस पे क्लिक करना है वीडियो पे, और यहाँ पे आपको साउंड यहाँ पे दिख रहा होगा आइकन, इसकी आवाज़ पूरी कम कर देनी है। और आपने जो डाउनलोड किया था आपने यूट्यूब से 30 सेकंड का मतलब टिकटॉक वीडियो बनाने के लिए, उसको आपको यहाँ पर लेना है। यहाँ पर आपको ऑडियो दिख रहा है, ऑडियो पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक वीडियो बनाया था, तो यहाँ पे मैंने एक साउंड भी डाउनलोड करके रखा हुआ। तो मैंने यहाँ प्लस पे आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी सेट हो जाएगी। अगर आपको वीडियो यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा पहले ही बन गई है तो यहाँ पे आपको क्लिक करके यहाँ कट वाली ऑप्शन दिखती होगी, यहाँ पे आपको कट कर देना है। तो आपकी शुरू की जो वीडियो वो कट हो जाएगी, लेकिन मुझे कट नहीं करना है, मेरी वीडियो एकदम परफेक्ट बनी हुई है। तो आपको करना क्या है, मैं यहाँ पर सब कुछ आपको चला कर दिखाऊँगा। तो चलिए मैं यहाँ पर चला कर दिखा देता हूँ। एक्सक्यूज मी भैया। क्या कहा? भैया संडे बैंक बंद, चल निकल यहाँ से। भैया आज तो तो जैसा कि आप वेडनेसडे है। देख पा रहे हैं, मैंने कुछ इस तरह की वीडियो बनाई थी। और आपको यहाँ तक बनाने के बाद आपको बैठा लेना। यहाँ पे अगर आपको गाना बैठ नहीं रहा है तो इसको आपको होल्ड करना है गाने पे, और इसे आगे पीछे जहाँ पे भी आपकी जो साउंड को लिपसिंग के लिए मिलाना है वहाँ पे आप इस तरह से रख सकते हैं। और आप चलाकर थोड़ा थोड़ा आप देख लीजिएगा कि हाँ आपकी लिपसिंग बैठ गई है, तो आपकी वीडियो बन चुकी है। और आपको कुछ इस तरह से इतना दूर तक गाने के बाद कुछ इतना दूर तक आपको वीडियो खाली रखना है। फिर होगा कि आपको यहाँ पे डिक्रीजिंग होने लगता है लास्ट में, तो यहाँ पे आपको टिकटॉक पे जाके फिर इतना दूर कट कर देना। उसके बाद आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी के नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।